वालेकुम। मैं जौन सा आज आपको मैं चिकन का कौरमा बनाने की रेसिपी दिखा रही हूँ। ये जी मैंने इसके बीच में सारे खड़े मसाले रखे हैंगे और ये जौन से हैंगे सारे पिसे हुए मसाले हैंगे। साथ के साथ मैं आपको बताती हूँ हल्दी नमक वगैरह जौन सा मैं सब कुछ बताती हूँ आपको। आप पहले जी मुझे सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिए। ये जी मैंने प्याज दी हैगी, प्याज जौन सी हैगी मैंने फ्राई करी हुई ली हैगी और 1 किलो चिकन हैगा और जी 1 प्याली मेरे पास दही हैगी। और ये जी मैंने क्या कहते हैं इसका नाम, ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया हैगा और इसके बीच में मैंने खड़े मसाले डालने हैं। खड़े मसाले मेरे पास हैंगे जी, लौंग हैगी 2, 4 हैंगी मेरे पास काली मिर्च, 1 है इलायची, 2 है मेरे पास हरी इलायची, 1 है बड़ी इलायची मेरे पास और 1 है दालचीनी मेरे पास और थोड़ा सा मैंने इसके बीच में ज़ीरा डाला हैगा। बाकी सारा कुछ जो सा मैंने इसको अच्छी तरीके से ब्राउन करने के लिए रख दिया ताकि इसकी अच्छी सी खूबसूरत सी खुशबू हो जाए। जब इसकी मज़ेदार सी खूबसूरत सी खुशबू आने लगी है तो मैंने इसके बीच में चिकन डाल दिया। चिकन को मैंने अच्छी तरीके से फ्राई करना है क्योंकि गर्म वो जो सा ऑयल मैंने अच्छा खासा गर्म कर दिया ताकि चिकन जो सा अच्छा खासा फ्राई हो जाए। इसका पानी जो सा बिल्कुल खुश्क हो जाए और इसकी कलर जो सा बिल्कुल चेंज हो जाए। जब तक मैंने इसको फ्राई करना है, जब फ्राई करना है इतना कि इसका पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए और बिल्कुल ब्राउन सा इसका कलर हो जाए। और इसके बीच में जो सा गरम मसाला मैंने खड़ा डाला हैगा उसके जो सा हैगा इसके बीच में जायका आ जाए। इसके बीच में मैंने जी लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। लहसुन अदरक का पेस्ट जब मैंने डाला उसके बीच में मैंने थोड़ी सी जी सूखी धनिया जो साबुत होती है वो भी मैंने साथ ही पीस ली थी इसके। और इसको अच्छी तरीके से मैंने लहसुन के बीच में अच्छा खासा इसको मैंने भून लिया। भूनने के बाद मैंने इसके बीच में जी हल्दी डाली है कि थोड़ी सी, इसके बीच में 1 चम्मच मैंने लाल मिर्च डाली है, 1 चम्मच मैंने इसके बीच में नमक डाला है, 1 चम्मच मैंने इसके बीच में सुर्ख मिर्च डाली हैगी और इसके बीच में मैंने कौरमा मसाला डाला हैगा। कौरमा मसाले का आपने जायका इतना डालना है कि आपको पता होना चाहिए कि जितना आपके पास चिकन है, जितने आपने मसाले डालने हैं उसके हिसाब से ज़्यादा स्पाइसी ना हो जाए, तो आपने इसके हिसाब से आपने ज़बरदस्त सा हल्का मसाला डालना है। और इसके बीच में मैंने दही डाल के इसको मैंने खड़ा कर दिया हैगा ताकि इसके बीच में जो चिकन हैगा वो अच्छा खासा गल जाए। मैंने इसके बीच में गरम मसाला डाला हैगा पिसा हुआ और इसको मैंने अच्छी तरीके से भून रही हूँ। सिर्फ मैंने इसको अभी दही के पानी में ही भून रही हूँ, मैंने इसके बीच में कोई पानी भी नहीं डाला है। इसको अच्छी तरीके से आप भूनते रहें जब तक इसका पानी जो सा है बिल्कुल खुश्क ना हो जाए और इसके बीच में से घी बाहर ना निकल आए। ऑयल जब बाहर निकलने लगेगा तो फिर आपको महसूस होने लगेगा कि ये गल गई है। जौन सी मेरे पास फ्राई होने वाली जौन सी मैंने प्याज रखी थी वो मैंने इसके बीच में डाल दिया और इसको अच्छी तरीके से मैं भून रही। इसको मैंने इतना भूनना है कि जितनी ये प्याज है इसके बीच में बिल्कुल मिक्स हो जाए और इसलिए अलहदा महसूस ना हो। मैंने इसको भूनती रह गई भूनती, जब इसका बिल्कुल ऑयल बिल्कुल बाहर निकल आया उसके बीच में मैंने इसको हल्का सा दम लगा दिया हैगा। वो मैंने दम लगाया इस वजह से क्योंकि इसका जायका जो सा है इसके प्याज में चिकन में सारा मिक्स हो जाए और इसके में जायका मज़ेदार सा बन जाए। और उसके बाद जो सा है मैंने भूनने के बाद जब मैंने देखा इसके बीच में पानी बिल्कुल खुश्क हो गया हैगा तो मैंने इसको अच्छी तरीके से भून लिया हैगा। भूनने के बाद मैंने इसके बीच में 1 गिलास पानी डाल दिया हैगा। पानी मैंने इस वजह से डाला है क्योंकि जो मैंने प्याज डाली है कि प्याज इसके बीच में अच्छी तरीके से गल जाए, इसके बीच में मिक्स हो जाए और मज़ेदार सा जायका बाहर निकला। और जब मैंने देखा कि उसका जो सा है पानी खुश्क हो गया फिर मैंने उसके बीच में आधा गिलास और पानी डाल के इसको मैंने शोरबा सा लगाया। हल्की सी ग्रेवी लगाई है ताकि इसकी खुशबू मज़ेदार सी आने लग जाए। और ग्रेवी मेरी बहुत ज़बरदस्त बनी हैगी और मैंने इसके बीच में 12 बादाम भी डाले होंगे अच्छे खासे। मैंने इसको दोहरी डंडे में पीस लिया और मैंने इसके बीच में डाल के इसका जायका मज़ेदार सा बनाने के पीछे मैंने कहा चले इसके बीच में और भी अच्छा जायका आ जाए। और मेरी रेसिपी बहुत मज़ेदार बनी है। आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। और ये वाला दानेदार जो सा देगी कौरमा होता है कि जैसे आप अक्सर शादियों पे खाते हैं वैसा है। और मेरे रेसिपी को देखकर ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी कैसी बनी और घर में ज़रूर बनाइएगा। इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी हरा धनिया डाल दी थी, हरी मिर्चें डाल दी थी और थोड़ी सी अदरक डाल दी थी और मज़ेदार सा मेरा कौरमा बहुत ज़बरदस्त सा तैयार हो चुका था। मैंने जी बहुत मेहनत से बड़े तरीके से बनाया और बहुत मज़ेदार सा बनाया और इस कौरमे की बहुत ज़्यादा तारीफ़ हुई और बहुत टेस्टी कौरमा बनता है। आप लोगों के घर में जब कोई मेहमान आए तो ये कौरमा ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। मेरे जो सा रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है,
आपके घरों में जब मेहमान आते हैं, जब मेहमानों की जल्द से जल्द आने की वो होती है कि कोई आ गया और आप लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा हो, तो फ़ौरन ये काम ज़रूर कीजिएगा। और मेरी शादी पे जाने का प्रोग्राम है, आज हम शादी पे जा रहे हैं, मेरी भांजी की है शादी, तो आज मेहंदी आएगी, मेहंदी के कपड़े वगैरह प्रेस हो रहे हैंगे और साथ ही रोज भी तैयार हो रही है, साथ मेहंदी भी लगा रही है।